साला खेत का काम मेरे को करना पड़ रहा है, कहाँ मर गया ये। अरे भाऊ, मैंने अपने गांव से कुत्ता पकड़ के लाया हूँ, ये आज से अपने साथ में रहेगा। मुझे जानवरों से प्रेम है, इसका मतलब ये नहीं कि घर में दो दो कुत्ते पाल लूं। मेरे घर में सिर्फ एक ही को पाल सकता हूँ। मैंने तो एक ही कुत्ता लाया हूँ ना। शादी में जाने के लिए नया वाला जूता खरीदा हूँ। मैं शादी में जा रहा हूँ, तुम दोनों घर का ख्याल रखना बे साले, दोनों पलो यहीं पर। भाऊ के पैर से अच्छा तेरे पैर में जच रहा है ये। तू कहे तो तेरे लिए खरीद दूं एक। अबे साले, तूने मेरा जूता कुत्ते को पहना दिया।